कैसे हैं आप सब उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और शुक्र है अल्लाह का कि अल्लाह ताला ने एक और दिन हमें एक वली एक अल्लाह के नेक बरगजीदा बंदों का देखने का नसीब किया तो आज हम लोग जा रहे हैं नूर की तरफ नूर के बारे में कहते हैं कि जहाँ बीबी मासूमा कुम जो हैं वो आकर ठहरी थी तो आपको जो है इन तारुफ भी कराएंगे थोड़ा सा बैतुल नूर के बारे में बताएंगे भी थोड़ी सी हिस्ट्री भी आपको बताएंगे तो आइए चलते हैं रिवायतों में मिलता है कि जब बीबी मासूमा सावा के मकाम पर क़याम पजीर हुई थी तो मामून रशीद जो इमाम रज़ा को ज़बरदस्ती मदीने से यहाँ खुरासान ईरान लेकर आ गया था तो उसने कुछ लश्कर भेजा था अपना तो मामून रशीद के जो ल, ल, सिपाही थे उन्होंने बीबी मासूम कुम के 23 कहते हैं नौजवानों को शहीद कर दिया था जिसकी वजह से बीबी मासूमा बहुत गमजदा हो गई थी जिसकी बिना पर जो इमाम रज़ा के जो सहाबी थे मूसा इबन खजरज वो बीबी को यहाँ पर अपने घर लेकर आ गए थे तो बीबी को यहाँ पे तकरीबन सत्रह दिन कहते हैं रिवायतों में के हयात रही थी ज़िंदा रही थी क्योंकि उनको भी जहर दे दिया गया था मामून रशीद के हाथ तो बीबी यहाँ सत्रह दिन तक जिंदा रही थी इबादत में जो है वो सत्रह दिन अल्लाह की रज़ा के लिए गुजारे तो जब कहते यही हैं कि जब वो बीबी मासूमा इबादत करती थी यहाँ पे तो ये पूरा जो जगह है वह रौनक हो जाती थी जिसकी वजह से इसका जो नाम रखा गया वो बैतुल नूर के नाम से रखा गया और आज जो यहाँ पर ज़ायरीन आते हैं ज्यारत करने के लिए तो वो भी जो है वो नूर के नाम से है जानते हैं इस जगह को ये वो जगह है जहाँ पे बीबी मासूमा को सत्रह दिन तक जिंदा रही थी और सत्रह दिन बाद जहर की तापना लाते हुए हाल के हकीकत से जहाँ मिली थी शहीद हो गई थी और जहाँ बीवी मासूमा कुंभ का भी रोज़ा है वहाँ पे बीबी मासूमा को सुपर्दाक किया गया और ये जो जगह कहलाती है इस जगह को मैदान मीर के नाम से जाना जाता है क्योंकि कहते यही हैं जो ख़ानदान था वो मीर के नाम से उस वक्त यहाँ मौजूद था तो ये उस वक्त तो वो पूरी जगह जो थी वो मैदान टाइप का था तो इसलिए जो है मैदान मीर कहा जाता है और उस वक्त जो उस वक्त जो इमाम के सहाबी इमाम रज़ा के सहाबी मूसा यहाँ आबाद थे तो वो भी इसी खानदान मीर से थे तो ये थोड़ी सी हिस्ट्री थी आज इस की इस जीत के तबसल से असल में आज हम लोग अतराफ की जियारतों पर निकल चुके हैं जिसमें से ये नूर है अब इसके बाद मूसा मुबारक पर जाएंगे जो इमाम तक के सलाम के बेटे हैं और कहते ये हैं कि जो रजवी सादा चला है जो शजरा चला है वो उनसे चला है और वहाँ पे इमाम जवाद के छः लखतरान हैं यानी चालीस इमाम ज़्यादा ज़्यादी हैं वहाँ मतफन है तो इन वो भी आपको विज़िट कराएँगे तो देखते रहिए इनशाला थैंक यू सो मच फॉर अल्लाह हाफ़िज